एक छोटा बच्चा था, नाम था रोहन। एक दिन उसे अपने घर के स्टोर रूम में एक पुराना खिलौना बंदर मिला। जैसे ही रोहन ने खिलौने को उठाया, वह अपने आप हिलने लगा। रोहन डर गया, लेकिन उसने सोचा शायद यह बैटरी से चलता होगा। रात को जब रोहन सो रहा था, तभी अचानक टप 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 की आवाज आई। रोहन ने आंख खोली तो देखा वही खिलौना बंदर उसके बिस्तर के पास बैठा था। रोहन ने डरते हुए पूछा, तू यहां कैसे आया? तभी बंदर धीरे धीरे बोला, मैं कई सालों से किसी दोस्त का इंतजार कर रहा था। अचानक लाइट बंद हो गई। जब लाइट वापस आई तो रोहन और खिलौना दोनों गायब थे। तब से उस घर में रात को खिलौने की हंसी सुनाई देती है।